कि बुखारी की जो रिवायत है कि हुजूर अलैहिस्सलाम के पास चंद सहाबा बैठे हुए थे और जिक्र की आवाज़ जो है ना थोड़ी सी बुलंद हो गई, तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम किसी गूंगे और बहरे को नहीं सुना रहे हो। तो जिक्र बिल जहर से मुताल्लिक क्या रहा है? देखिए, जिक्र बिल जहर से मुताल्लिक रिवायतों को देखेंगे, दोनों तरह की हदीसें मिलेंगी। यानी बाज़ हदीसें ऐसी हैं जैसे आपने बयान किया कि एक हदीस है बुखारी की कि सहाबा मस्जिद में बैठ के ऊंची आवाज़ से दुआ कर रहे थे। जिक्र का लफ्ज़ नहीं है, दुआ का लफ्ज़ है। यानी सहाबा दुआ कर रहे थे अल्लाह से और उसके अंदर आवाज़ें तेज़ हो रही थी। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम किससे दुआ कर रहे हो? उससे कर रहे हो जो ना बहरा है ना दूर है, आवाज़ें कम करो। एक और रिवायत है, वो भी सही रिवायत है, ये भी बुखारी की है कि एक दफ़ा सफ़र था, गज़वे का चल रहा, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के साथ सहाबा थे और रस्ते के अंदर सहाबा ऊंची ऊंची अल्लाह का जिक्र करने लगे, अल्लाह अल्लाह अकबर, ऊंची ऊंची जिक्र करने लग गए। ये जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सुना, फरमाया इरबाउ अला अनफुसिकुम, नरम हो जाओ, तुम जिसका जिक्र कर रहे हो, जिसको पुकार रहे हो, ना वो बहरा है ना वो तुमसे दूर है। ठीक है। अच्छा, इसके मुकाबले में देखें तो कुछ रिवायतें ऐसी मिलती हैं कि सहाबा कराम ने जिक्र बिल जहर भी किया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के सामने, सहाबा करते भी थे। भाई जैसे मुस्लिम की बुखारी की हदीस है, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास कहते हैं जब भी फ़र्ज़ नमाज ख़त्म होती थी मेरे को पता इस तरह चलता था कि उसके बाद सहाबा ऊंची आवाज़ से जो है ना वो अल्लाह अकबर कहते थे। जिक्र बिल जहर ही हुआ ना। तो रिवायतों को देखेंगे, दोनों तरह की बातें मिल जाएंगी। या तो जो सिर्फ रिवायतों को देखता है ना वो मसले को हल नहीं कर पा रहा हो, कहता है कहीं तो जवाज़ मिल रहा है, कहीं मुमानत मिल रही है, क्या करें क्या ना करें वगैरह वगैरह। इमाम अबू हनीफा बहुत क्लियर है इस मसले में। इमाम अबू हनीफा कहता है जहाँ हदीस में तारुज़ है कुरान से फैसला कर लो। तो इमाम अबू हनीफा का वाज़ेह उसूल है, अल्लाह ने फरमाया उदऊ रब्बकुम तदर्रुअन व खुफिया, अल्लाह को जब भी पुकारो दिल में खौफ हो, आवाज़ आस्ता हो, बस खलास। इमाम अबू हनीफा के नज़दीक जिक्र बिल जहर की कोई गुंजाइश नहीं, सिवाय तवातुर के साथ अगर कोई दलील मिलती है आपको जिक्र बिल जहर की, तवातुर के साथ, अमली तवातुर के साथ। और वो है जैसे नमाज पढ़ते आपने किरत करनी, लोगों को सुनवानी, ये अमली तवातुर है अल्लाह के नबी अलैहि ने जो जारी किया। ठीक है ना। अजान है जैसे अमली तवातुर है अल्लाह के नबी अलैहि ने जारी की। जुम्मे का खुतबा है अमली तवातुर है जो अल्लाह के नबी अलैहि ने साबित जो जारी किया। बाकी हर वो खबर वाहिद जिसमें जिक्र बिल जहर है, इमाम अबू हनीफा के नज़दीक वो मुतारिज़ रिवायत है, कुरान से फैसला। कुरान कहता है उदऊ रब्बकुम तदर्रुअन व खुफिया, आस्ता। और अकल भी कहती है अल्लाह के नबी अलैहि की बारगाह में बुलंद आवाज़ ना करो। तो अल्लाह की बारगाह ज़्यादा हक रखती है कि वहाँ बुलंद आवाज़ ना की जाए। लेकिन बहरहाल कई उलमा है जो इन रिवायतों में तत्बीक करते हैं, वो ये कहते हैं कि जिन रिवायतों में बुलंद जिक्र आ गया बस उस तक बुलंद जिक्र में रहो, बाकियों में हम आस्था कर लो। देखो गूंज से ऊंची आवाज़ का इस्तेदलाल लोग करते हैं, बड़ा दुख की बात है। वाला कई रिवायतों में जिक्र है सहाबा जिक्र कर रहे हैं तो उस जिक्र से गूंज पैदा होने लग गई, तो इससे लोग इस्तेदलाल करने लग जाते हैं कि इसका मतलब वो ऊंची आवाज़ से कर रहे थे। अरबी आवाज़ में गूंज का लफ्ज़ ऊंची जहर को नहीं कहा जाता कि वो चीखो पुकार हो रही। हम ये सारे यहाँ पर बैठ के भी आहिस्ता आवाज़ के अंदर अगर अल्लाह बोलें एक हल्का सा इको पैदा हो जाएगा ना, इसको गूंज कहते हैं। बस गूंज ऊंची चीखने को नहीं कहा जाता। यही आमीन बिल जहर वाला मसला है। नमाज के अंदर नमाज के बाद आमीन कहा जाता है ना, इसमें भी मेरा एक क्लिप है, आप तो तफसील से सुन लीजिएगा। दो हदीसें आई हैं इसके अंदर, दोनों सही रिवायत हैं। एक है कि भाई ऊंची होती थी, एक के अंदर ऊंची नहीं होती थी, आस्ता होती थी, किरत से कम आवाज़ हुआ करती थी। ये दो रिवायतें आ जाती हैं, क्या करें। इमाम अबू हनीफा वाज़ेह उदऊ रब्बकुम तदर्रुअन व खुफिया, कुरान फैसला कर गया। देखो कुरान फैसला क्यों करता है, इस बात को समझे आप। हमारे अक्सर लोग कहते हैं कि यार हदीस तो कुरान सिखाएगी, अल्लाह के नबी तो कुरान सिखाते हैं ना, तो लेकिन हम लोग कहीं ना कहीं कह रहे हैं कि नहीं कुरान से हदीस को हल किया जाएगा। नहीं समझ आई बात, ये ज़रूर इस बात को समझना चाहिए। देखो बात क्या है, अल्लाह ने कुरान पाक में अपने रसूल का मनसब क्या रखा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस मनसब को समझे। वो मनसब ये है कि हमने कुरान नाजिल किया और अल्लाह के नबी अलैहि सलाम को फरमाया लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम, अल्लाह के नबी अलैहि सलाम आप लोगों को बताएं कि हमने क्या नाजिल किया। तो अल्लाह के नबी अलैहि सलाम का मनसब ये अल्लाह ने जो नाजिल किया उसको बयान करना है। अच्छा आप देखिएगा, क्या अल्लाह के नबी अलैहि सलाम को अल्लाह ने यह मनसब दिया कि हमने जो नाजिल किया है आप उसके उलट हुक्म दें। मैंने जो नाजिल किया वो हलाल है, आप हराम कर दें। लिहाजा ज़हन में रख लीजिएगा, मुज्तहिदीन के अंदर शिद्दत से इख्तिलाफ है और राजे कौल यही गया है, इमाम अबू हनीफा शाफी मालिक हम्बल सब के नज़ीर, ये सुन्नत कुरान मनसूख नहीं करती कभी। ये कहीं आप पढ़ते हैं ना कभी कि इस हदीस से कुरान मनसूख हो गया, इसका ये मतलब नहीं होता कुरान मनसूख हुआ, वो मुतलक मुक़य्यद हुआ, आम मखसूस हुआ, ये बातें होती। हदीस कुरान मनसूख कभी नहीं करती। ये राजे कौल है फ़िक़ह हम्बली का, शाफ़ी का, मालिकी का, इमाम अबू हनीफा
इसलिए कि अल्लाह ताला ने जो मनसब आपका रखा है वो है लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम, आप लोगों को बताएं आप पर क्या नाजिल हुआ, उसकी वजाहत कर दें। लिहाजा हदीस कुरान की वजाहत करेगी। अब हर वो हदीस जो खबर वाहिद से हमें रावियों से मिली, हमने तो नहीं बनाया ना सुनी अल्लाह के नबी अलैहि सलाम, जो कुरान की वजाहत नहीं बन रही हो बल्कि कुरान के उलट खड़ी हो जाए, वहाँ सवालिया निशान आया। अगर तो कुरान की वजाहत में जा रही है फिर तो कोई मसला नहीं है, सनद भी सही है, मतन भी सही है। लेकिन अगर कुरान की मुखालफत पे खड़ी हो गई है फिर सवालिया निशान आया था, उसके मतन को कबूल नहीं किया जाता। यही वजह देखिएगा कि सहाबा भी यूं ही करते थे। सही हदीस है आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, बड़ा मशहूर वाक़या उम्र फ़ारूक वाला, कि वो जब कुफ़ार को जंग बदर में मार दिया गया था, उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहि सलाम तशरीफ़ लाए, कलाम किया, तो उम्र फ़ारूक ने कहा कि ये तो मुर्दे हैं, कैसे सुनेंगे? तो अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने फरमाया ये ज़्यादा सुन रहे हैं, तुमसे ज़्यादा सुन रहे हैं। ये रिवायत आती है ना। अच्छा साहब, ये रिवायत सहाबा के दौर में चल रही थी, आयशा सिद्दीक़ा के पास ये बात पहुँची, तो सही बात है, सही सनद। आयशा सिद्दीक़ा ने बयान किया, खुदा का वास्ता बात पलट दी है तुम लोगों ने, अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने ये फरमाया ही नहीं होगा कि वो ज्यादा सुन रहे हैं, फरमाया होगा वो ज्यादा जान चुके आखिरत में जाके कि उनके साथ क्या हुआ। फिर उन्होंने कहा कि अल्लाह ने कुरान में फरमाया मा अंता बिमुस्मिमन फिल क़ुबूर, अल्लाह ने फरमाया जो आलम बरज़ख के अंदर चला जाए उसके लिए हमारी इस्तिताअत नहीं है कि हम उसको कोई बात सुनवा सकें। कहा अल्लाह कुरान में नफ़ी सिमा करे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कैसे फरमाए वो ज़्यादा सुन रहे हैं। कुरान की आयत से उन्होंने उस रिवायत को रिजेक्ट किया। बात समझ में आ रही है? इसलिए कि ये बात बराह रास्त आयशा सिद्दीक़ा ने नबी पाक अलैहि सलाम से नहीं सुनी थी, उनसे रावियों से मिली। भाई फ़लाँ ने कहा, फ़लाँ से सुन के उमर फ़ारूक का नाम लेके बात की, आपने कुरान की बुनियाद पर उस रिवायत पे ऑब्जेक्शन कर दिया। तो जो इनडायरेक्ट बात अल्लाह के नबी अलैहि सलाम की मिलती है उस पर सबसे बड़ा ऑब्जेक्शन कुरान से होता है। ये ज़ाबिता अपना अच्छा रखें। सहाबा किराम की और बहुत मिसालें हैं इसके ऊपर, तो कुरान से ऑब्जेक्शन कर देते हैं। ठीक है, तो इसका ये तो कुरान पाक से बुनियाद ली जाती है, फिर जो रिवायतें आती हैं ना उस बुनियाद के ऊपर रखी जाती हैं। अगर वो उसकी शरह बन रही है तो उसका मतन भी ठीक है, सनद भी ठीक है। अगर वो उसकी शरह नहीं बन रही बल्कि बात ही उलट बन रही हो, मुखालफत पे बात बन रही हो, वहाँ सवालिया निशान आ जाए। वहाँ पर फिर हम उसे इस्तेदलाल नहीं कर, या तो तावील करनी पड़ेगी, यानी उस हदीस के अंदर ऐसी तावील हम कर रहे हो, निकलती भी हो कि कुरान के मजमून की मुताबिकत की बात बन जाए, वरना नहीं। भाई देखिए बड़ी प्यारी मैं आपको ज़ाबिता अल्लाह अलल मुमिनीना किताबा मौक़ूता, अल्लाह ने फरमाया कि नमाज वक्त बांधा फ़र्ज़ है। ठीक है, अच्छा मैं आपको सही सनद की आपको हदीसें सुनाता हूँ कि कोई वक्त की पाबंदी नहीं, जब दिल करे नमाज छोड़ के अगले वक्त में पढ़ लें। ये सही सनद से एक बात आई हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, वो कहते थे कि एक दफ़ा हमने अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने हमें नमाज़ें पढ़ाई हैं, कहा कि कोई उज़र नहीं था, कोई सफ़र नहीं था, कोई बारिश नहीं थी, कुछ भी नहीं था, वक्त निकाल के पढ़ी अल्लाह के नबी, हमने भी पढ़ी। अब ये हदीस है सही सनद की, किसी ने इसको नहीं माना ना मान सकते हैं। कुरान कहाँ चला गया? इसका मतलब कुरान की आयत तो मनसूख हो गई। भाई अल्लाह फरमा रहे हैं वक्त बांधा मैंने फ़र्ज़ रखा है, और आप एक रिवायत की बुनियाद पर उठ के कहें कि नहीं मैंने फ़लाँ से सुना, फ़लाँ ने अब्बा से, अब्बा ने दादे से, कि अल्लाह के नबी ने औकात ख़त्म कर दिए, जिसका दिल करे बिला उज़र भी निकाल के वक्त पर, तो ख़त्म हो गया, कुरान मनसूख हो गया। रावी के कहने पर कुरान ख़त्म कर दिया आप। लिहाजा किसी आलिम ने इस हदीस से इस्तेदलाल नहीं किया, बल्कि इसके मतन को ऑब्जेक्शन किया, ठीक मतन नहीं। ठीक है ना, कोई वजह हुई होगी, कोई उज़र हुआ होगा जिसमें नमाज़ों को मिला के पढ़ा होगा एक रियायत के तौर पर। ठीक है, रियायत में देखो ये भी ज़हन में रखना, कभी कभी कुछ हदीसें बज़ाहिर कुरान के ख़िलाफ़ लग रही होती हैं लेकिन होती नहीं है, ये भी मुज्तहिद का काम। भाई जैसे सफ़र में अल्लाह के नबी तशरीफ़ ले गए, दो नमाज़ें मिला के पढ़ ली, अब आप बोलो यहाँ पर भी तो कुरान कह रहा है किताबों मौक़ूता, तो यहाँ क्यों वक्त निकाल के पढ़ी? जहाँ उज़र हो वहाँ कुरान का ही उसूल है, फ़मन तुर्रा गैर बाग़िन वला आदिन फला इस्मा अलैह। जहाँ माज़ूर हो जाए ना इंसान, उज़र है, मशक्क़त है, वहाँ हमारा दिन नरमी देता है। लिहाजा सफ़र के अंदर मशक्क़त है, वहाँ नरमी है, तो ये कुरान की मुताबिकत की बात, ये मुखालफत की नहीं। लिहाजा उज़र के अंदर है सिर्फ कि आप वक्त निकाल लें अगली जमा करके, बग़ैर उज़र की नहीं। इस तरह की बहुत मिसालें हैं, नमाज के अंदर मिसालें हैं, रोज़े में मिसालें हैं, हज में मिसालें हैं, ज़कात में मिसालें हैं। कि कुरान की बात अलग है, रिवायत में बात अलग आ जाती है, फ़र्क आया। ये चीज़ है कि बहुत सी हदीसें देखो बेटा, बुखारी के अंदर भी कुफ्र पर मबनी हदीसें हैं, मुस्लिम में भी कुफ्र पर मबनी हदीसें हैं। ये मैंने कई क्लिपों के अंदर बयान भी किया, लोगों को समझाया भी है। इसलिए ये जो फ़न है ना, फ़न हदीस का बेटा, ये मुज्तहिदीन और अहले इल्म का काम, इसमें तकलीद करो आफियत है। इसमें मुज्तहिद बन के घुसोगे ना तो फिर हमारे सामने आओ, फिर आपको हदीसें सुनाते हैं। तो मुज्तहिद बन के जो घुसेगी, हमारे यहाँ जो फ़िरक़े हैं इसकी एक वजह ये भी है, ज़हन में रखिएगा, हमारे यहाँ जो फ़िरक़े हैं उसकी एक वजह ही इनफ नॉलेज रिवायतों का नहीं होता, लेकिन वो घुसते हैं इसी राह के अंदर, फिर लोगों को ऐसा ऐसा मसला बयान कर रहे होते हैं। फिर लगता है इमाम अबू हनीफा भी पागल था, सही हदीसों को छोड़ता था, इमाम शाफी भी पागल थे, मालिक अम्बर सब पागल थे, मैं ठीक हूँ 1500 से, फिर अपना आप ठीक लगेगा, सब बुरे लगेंगे।